मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर वीपी त्रिपाठी अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूं। मित्रों, इधर काफ़ी दिनों से अनेक मित्रगणों के फ़ोन आ रहे थे। उन मित्रगणों का कहना था कि काफ़ी दिनों से खांसी की समस्या से झुलस रहा हूं, किंतु खांसी जाने का नाम ही नहीं ले रही। अतः कोई ऐसा सुगम घरेलू उपाय प्रस्तुत करें जिसके प्रयोग से खांसी से निजात पाई जा सके। मित्रों, इसी संबंध में आज मैं आपके समक्ष एक सुगम घरेलू उपाय खांसी का प्रस्तुत कर रहा हूं, जिसके प्रयोग करते करते ही आपकी खांसी हमेशा के लिए अवश्य ही समाप्त होगी। मित्रों, इस योग में कोई खास घटक नहीं है। जो भी घटक इसमें पड़े हुए हैं सारे के सारे आपके घर या आपके पड़ोस पर अवश्य ही उपलब्ध हैं। इन औषधियों को प्रयोग करके आप किसी भी प्रकार की खांसी से तुरंत आराम पा सकते हैं। इसके लिए आपको 60 ग्राम त्रिफला चूर्ण लेना है। यदि चाहें तो हरड़, बहेड़ा, आंवला तीनों 20-20 ग्राम की मात्रा में ले लें, अथवा किसी आयुर्वेदिक स्टोर से बना हुआ त्रिफला चूर्ण 60 ग्राम की मात्रा में प्राप्त कर लें। दूसरी औषधि है त्रिकट चूर्ण, जिसमें काली मिर्च, छोटी पीपल और सौंठ, इन्हें भी चाहें तो 20-20 ग्राम की मात्रा लेकर के अलग अलग कूट पीस करके पाउडर का निर्माण कर लें, अथवा किसी आयुर्वेदिक स्टोर से त्रिकुट चूर्ण के नाम से ये बना बनाया चूर्ण उपलब्ध है। इसे 60 ग्राम की मात्रा में ले लें। इसके अतिरिक्त एक तीसरी औषधि है काकड़ा सिंघी। ये आपको किसी पंसारी की दुकान से प्राप्त करना है। ये 60 ग्राम की मात्रा में लेकर के इसका बारीक पाउडर निर्माण कर लें। अब तीनों औषधियों को, त्रिफला चूर्ण, त्रिकुट चूर्ण और काकड़ा सिंघी चूर्ण, तीनों औषधियों को आपस में बहुत ही अच्छे ढंग से खरल कर लें। जब आप देखें कि तीनों औषधियाँ आपस में एक हो चुकी हैं, तो ये आपकी पूर्ण औषधि अब निर्मित हो चुकी है। मित्रों, यदि आपने अभी तक डॉक्टर वीपी त्रिपाठी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल की बटन को अवश्य ही प्रेस करें, ताकि हमारे आगामी वीडियो सुगमता से देखने का अवसर आपको अवश्य ही प्राप्त होता रहे। मित्रों, ये आपकी अमूल्य औषधि अब निर्मित हो चुकी है। इस औषधि का प्रयोग 2 ग्राम से 3 ग्राम की मात्रा में, अर्थात छोटा वाला आधा चम्मच शहद के साथ अच्छे ढंग से मिला लें और दिन में 2 या 3 बार आप इसे चाटें। मुझे पूर्ण उम्मीद है कि पहली खुराक प्रयोग करते ही आपको खांसी में जबरदस्त लाभ अवश्य ही प्राप्त होगा। और यदि आपने इस औषधि का प्रयोग 3 दिन लगातार कर लिया तो आप खोज नहीं पाएंगे कि आपकी खांसी कहाँ गई। किंतु एक बात का विशेष स्मरण रखें, औषधि सेवन करने के उपरांत लगभग 30 मिनट तक कोई भी वस्तु खाएं और पिएं नहीं। किंतु यदि विशेष आवश्यकता की स्थिति पर आप हल्का गुनगुना पानी प्रयोग कर सकते हैं। यदि किसी बच्चे को whooping कफ या सूखी खांसी आ रही है तो आप उसके उम्र के आधार पर
इसकी खुराक निश्चित कर लें और उसे भी प्रयोग कराएं। ये निर्दोष औषधि है। सभी लोग निसंकोच प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, इसके उपरांत भी यदि कोई विशेष असुविधा समझें तो हमारे मोबाइल नंबर 9415474531 पर निसंकोच संपर्क कर सकते हैं। मित्रों, धन्यवाद। जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरि।